ईरान के राष्ट्रपति इब्राहिम रईसी का हेलीकॉप्टर हादसे में निधन हो गया है। इस बात की पुष्टि ईरान के ही एक सरकारी अधिकारी ने रॉयटर्स को दिए गए इंटरव्यू में बताया है। ईरान में पर्वतीय इलाके में हेलीकॉप्टर क्रैश हुआ है। ईरानी राष्ट्रपति 63 वर्ष के थे और इनके साथ में विदेश मंत्री हुसैन आमिर अब्दुल्लाहियान का भी निधन हो गया है। हेलीकॉप्टर क्रैश होने से पहले ईरान के राष्ट्रपति एक बांध परियोजना का उद्घाटन करने के लिए अजरबैजान की सीमा पर गए थे। रईसी वर्ष 2021 में ईरान के राष्ट्रपति बने थे। भारत समेत दुनिया के शीर्ष नेताओं ने बहुत ही खेद जताया है।